So welcome to Teaching English class 10. Today we are going to start with the fourth part of Long Walk to Freedom. Before that, please go through the word meanings which are there displayed in front of you. तो आइए बच्चों हम शुरुआत करते हैं पार्ट फोर लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम. हेलो फ्रेंड्स, दो तीन पार्ट्स हमने अ लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम कंप्लीट किए और हर पार्ट में हमने नेल्सन मंडेला इनके बारे में जानने की कोशिश की है. हमने उनका स्पीच देखा, उसके बाद जो सेरेमनी हुई थी उसके बारे में हमने जाना. देन वी ऑल्सो सॉ व्हाट ही डिस्कस्ड अबाउट the great leaders before him and how he had compared these leaders with the purest diamond. इतना सारा हम डिस्कस कर रहे हैं लेकिन नेल्सन मंडेला के जीवन के बारे में हमने जानने की कोशिश नहीं की क्योंकि वो सेक्शन यहाँ पे हमारे चैप्टर में नहीं है. इतना महान व्यक्तित्व, एक छोटी सी जगह से उनकी जीवन की शुरुआत हुई और वो एक राष्ट्र के राष्ट्रपति बने, उसके बाद नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किए गए. तो क्या उनके जीवन के बारे में हमें जानने की कोशिश नहीं करनी चाहिए? तो आइए देखते हैं. Our major weapon of struggle against apartheid oppression and exploitation is our people organized into mass formation of the democratic movement. Nelson Mandela was an anti-apartheid activist and the first black president of South Africa. He was born Holi Hlahla Mandela on July 18, 1918 in the rural village of Mvezo. A descendant of the Tembu royal family, Mandela's father served as a local chief and counselor to the king. His devout Christian mother enrolled him in a Methodist school, where he was given the English name Nelson. After his father's death, the 12-year-old Mandela was brought to the center of the Tembu monarchy to be raised by the king's regent. Living among the royal family exposed Mandela to powerful examples of black leadership that remained a source of influence throughout his life. Mandela attended the University College of Fort Hare and studied law at the University of Witwatersrand in Johannesburg. The school's only black student and a frequent target of racism, Mandela soon began to immerse himself in the world of radical politics. In 1944, he joined the African National Congress, an anti-colonialist political party that fought to enfranchise and empower the black population living under an oppressive white authority. Mandela helped to found the ANC's Youth League and quickly rose in its ranks alongside fellow activists Oliver Tambo and Walter Sisulu. With the National Party's rise to power in 1948, South Africa's racial inequality was officially codified under the system of apartheid. The government passed legislation that institutionalized discrimination and enforced the supremacy of the minority white population. Mandela and the ANC fought back, launching the Defiance Campaigns of 1952, a series of nonviolent direct actions uniting black, Indian, and communist coalitions through coordinated civil disobedience. The National Party swiftly cracked down on their efforts, jailing Mandela and banning him from the ANC. Before long, the campaign had died out. In 1956, Mandela and 155 colleagues were tried for treason. While they were ultimately acquitted, Mandela became convinced that apartheid would not fall without armed resistance. In 1961, he formed the MK, a militant branch of the ANC that committed targeted acts of sabotage against the government and its military. The MK's guerrilla tactics were effective, but in August 1962, Mandela was captured. Charged with conspiracy, he received a life sentence. Incarcerated at Robben Island, Mandela remained a symbol of Black South African resistance. During his years behind bars, he continued his fight on a smaller scale, organizing against the prison's inhumane conditions through demonstrations and teach-ins. Calls for Mandela's freedom gradually built up global support, and South Africa's government buckled under growing pressure. Finally,
In 1990, after 27 years, Mandela was released from prison. South Africa held its first open elections in 1994. The African National Congress, led by Mandela, won in a landslide. As president, Mandela prioritized national programs that expanded access to social services, education, and housing. His administration also established the Truth and Reconciliation Commission, which served to investigate and confront human rights violations committed under apartheid. At the end of his first term in 1999, Mandela retired from politics. He continued to commit himself to activism, particularly in response to the AIDS crisis, until the end of his life. In 2013, Mandela died of a respiratory infection at age 95. He still stands as both the father of his nation and an international symbol of hard-won liberation. तो बच्चों, हमने देखा कि किस तरह से नेल्सन मंडेला का जीवन एक छोटे से गांव से शुरू हुआ और वो नोबेल पीस प्राइज तक जाकर पहुंचे। सो उनका जीवन हमारे लिए, सबके लिए प्रेरणादायी है और ऐसे महान इंसान को, ऐसे महान व्यक्तिमत्व को हम सही में सैल्यूट करते हैं। तो आगे का पैराग्राफ अभी हम डिस्कस करते हैं। कल हमने देखा था कि किस तरह से मंडेला अपने लोगों को प्योरेस्ट डायमंड्स के साथ कंपेयर कर रहे हैं। ही सेइंग दैट द पीपल ऑफ साउथ अफ्रीका आर द रियल वेल्थ ऑफ द कंट्री। सो दिस वी एंडेड इन पार्ट थ्री। नाउ इन पार्ट फोर, इन द नेक्स्ट पैराग्राफ, मंडेला इज डिस्कसिंग अबाउट करेज, देन ही इज डिस्कसिंग अबाउट रेजिलियंस, देन ही इज डिस्कसिंग अबाउट गुडनेस। सो ही इज सेइंग दैट हाउ ही लर्न करेज फ्रॉम द पीपल अराउंड हिम। They were really very courageous people. They stood up against the attacks and the torture which was done by the white people in those days. ये सभी लोग जो उनके साथ लड़ रहे थे, वो अपने हिम्मत के साथ सारे अन्याय को सहन कर रहे थे, उसके खिलाफ आवाज उठा रहे थे। बाद में ये वो बोलते कि they never break down, वो कभी भी झुके नहीं, ना कभी वो रुके नहीं। सो दैट इज वॉट द स्ट्रांग थिंग विच ऑलवेज नीडेड देयर फॉर एनी सॉर्ट ऑफ चेंज, एनी सॉर्ट ऑफ मूवमेंट। जब तक हम स्ट्रेंथ के साथ किसी भी अन्याय के खिलाफ खड़े नहीं होते, तब तक हमारे लिए सक्सेस पॉसिबल नहीं है। ये उन्होंने देखा, दैट दिस पीपल नेवर ब्रोक डाउन, दे वर स्टैंडिंग विद स्ट्रेंथ, विद करेज एंड रेजिलियंस। द मीनिंग ऑफ रेजिलियंस इज द एबिलिटी टू कोप अप विद द चैलेंज और टू ओवरकम दैट चैलेंज एंड कम आउट फ्रॉम दैट इफेक्ट्स। जीवन में बहुत संघर्ष कभी कभी करना पड़ता है, उस चैलेंज को, उस सिचुएशन को हम किस तरह से हैंडल करते हैं, उसमें से किस तरह से बाहर निकलते हैं, दैट इज रेजिलियंस। वो भी उन्होंने अपने लोगों से सीखा। देन ही इज सेइंग अबाउट द रियल मीनिंग ऑफ करेज, वो डिस्कस कर रहे हैं। उनके मुताबिक द करेज इज नॉट एब्सेंस ऑफ फियर, बट करेज इज व्हेन वी कॉन्कर फियर। डिफरेंस है दोनों में, एब्सेंस ऑफ फियर में और कॉन्कर करने में। हर इंसान कोई ना कोई चीज से, किसी ना किसी से डरता है। इवन बहुत सारे लीडर्स के बारे में जब हम बात करते हैं, उनकी स्टोरीज पढ़ते हैं, तो वो भी डरते थे। खुद महात्मा गांधी बचपन में अंधेरे से डरते थे और फिर वो डर उनके मन में बैठ गया। तो उसमें से बाहर निकलना है, जब वो डरते थे तो उनको एक सोल्यूशन, सीधा साधा सोल्यूशन, उनके यहाँ जो मेड सर्वेंट थी, काम करती थी, उसने बताया कि आप इतना रात को अंधेरे से क्यों डरते हो। तो एक सीधा साधा आसान रास्ता है, भगवान का नाम लो, राम का नाम लो, आपका डर भाग जाएगा। और उन्होंने तब से राम का नाम लेना शुरू किया और धीरे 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 वो जो फियर था उनके मन में, वो फियर उन्होंने कॉन्कर किया। वी हैव टू कॉन्कर दैट फियर। और यही बात नेल्सन मंडेला यहाँ पे बोल रहे, बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए, क्योंकि हम लोगों को बहुत फियर किसी ना किसी चीज़ का होता है। पर्टिकुलरली जब स्टूडेंट्स लाइफ होती है, तब एग्जाम फियर होता है। सो वी हैव टू कॉन्कर दैट फियर बाय हैंडलिंग इट
थ्रू डिफरेंट वेज एंड मेथड्स, ये हम मैं यहाँ पे बोल सकती हूँ। कोई भी व्यक्ति फियर, अब्सेंस ऑफ फियर के साथ नहीं हो सकता। उसके मन में फियर ज़रूर होता है, लेकिन उस फियर को जो भी कॉन्कर कर लेता है, दैट इज़ करेज। सो ही हैड एक्सप्लेन इट इन अ वेरी ब्यूटिफुल मैनर, इन अ वेरी डिफरेंट मैनर। देन इन द नेक्स्ट पैराग्राफ व्हाट ही इज सेइंग, ही इज सेइंग अबाउट दैट नो वन इज बॉर्न विथ हेट्रेड। वो मन में हमारे बिठाई जाती है। कोई हमको ये सिखाता है कि उसको ऐसा यू डिसलाइक हिम और जो भी है, तो हेट्रेड हमको जिस तरह से मन में बिठाया जाता है, उसी तरह से व्हाट ही इज सेइंग अबाउट दैट इफ वी आर एबल टू टीच हेट्रेड, देन वी मस्ट बी एबल टू टीच लव, दैट इज लविंग द पीपल। सो ही इज सेइंग दैट इट इज़ वेरी इजी देयर बिकॉज लव इज बट नेचुरल। भगवान ने हमको जन्म दिया है इस फीलिंग के साथ, दैट इज लव। जैसे ही जन्म होता है हम माँ के पास रहते हैं, ना हम बोल पाते हैं ना हम कुछ कह पाते हैं, लेकिन हमें क्या प्रॉब्लम हो रहा है वो माँ बराबर समझती है, दैट इज द लव ऑफ मदर। और उसी तरह से हम माँ के पास रहते हैं कंटिन्यूसली उस टाइम पे, सो दैट इज द लव विच इज देयर। ओनली थ्रू द सेंसेस, ओनली थ्रू टच और द फीलिंग्स, दैट इज वॉट लव कम्स नेचुरल, नेचुरल वे। सो इट इज़ वेरी इजी टू टीच और प्रीच लव। तो वो ये बोल रहे हैं नेल्सन मंडेला जी कि वी हैव टू लुक फॉर दैट, कि क्या हम किस तरह से ये लोगों को सिखा सकते हैं। बाद में नेक्स्ट लाइन्स में मंडेला ये कह रहे हैं कि एट द वेरी ग्रीमेस्ट टाइम्स इन प्रिजन, जब वो प्रिजन में थे, और ग्रीमेस्ट मीन्स सैड सिचुएशन, सैड टाइम, तो ऐसे बुरे वक्त में भी उनको कहीं ना कहीं एक ग्लिमर मिलता था। ग्लिमर हम ये बोल सकते हैं कि स्लाइटेस्ट लाइट और अ रे ऑफ होप। जब कोई सोल्जर वहाँ पे या गार्ड उनको मदद करता था, या थोड़ी बहुत सहानुभूति बताता था, या थोड़ा बहुत काइंडली उनके साथ बिहेव करता था, एट दैट टाइम ही रियलाइज दैट मैन्स गुडनेस इज एवरीवेयर। हम सब अच्छे होते हैं, वो गुडनेस हमारे अंदर है। आप उसको गुडनेस को छिपा सकते हो, बट दैट गुडनेस कैन नेवर बी एक्सटिंग्विश, उसको आप मिटा नहीं सकते। सो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। बहुत बार हम पढ़ते हैं स्टोरीज में, मुश्किल सिचुएशन में बहुत से लोग मदद के लिए तैयार हो जाते हैं, दैट इज़ कि उनके अंदर वो अच्छाई थोड़ी बहुत जो होती है वो उनको उस काम के लिए प्रेरणा देती है। तो आज के जो कोरोना के सिचुएशन में भी हम देख सकते हैं कितने लोग जो है अच्छाई लेकर काम कर रहे हैं, अच्छाइयों के साथ काम कर रहे हैं। सो दीज आर द एग्जाम्पल्स दैट द सोसाइटी इज देयर मेड अप ऑफ गुड पीपल, बट दैट गुडनेस शुड रिमेन एवरीवेयर एवरी टाइम। आप उसको छिपा सकते हो लेकिन उसको मिटा नहीं सकते। सो वो एग्जाम्पल नेल्सन मंडेला यहाँ दे रहे हैं कि जो गार्ड था वो कभी कभी शायद उनको मदद करता था, उनके साथ अच्छा बर्ताव करता था, और उनको एक होप देता था आगे बढ़ने के लिए। जो निराशा उनके मन में छा जाती थी उसके ऊपर उठने के लिए वो गार्ड, वो उसका गुड बिहेवियर उनको प्रेरणा देता था, और वो फिर से इंस्पायर्ड होते थे। तो इस तरह से उन्होंने ये भी डिस्कशन इसमें किया है। देन ही इज़ टॉकिंग अबाउट द ऑब्लिगेशंस। ऑब्लिगेशंस मीन्स एक तरह से हमारी ड्यूटी एज अ पर्सन और एज अ सिटीजन्स। हमारे बहुत सारे ऑब्लिगेशंस होते हैं, हमारे फैमिली के साथ हमारी ड्यूटी होती है, हमारे लोगों के साथ हमारी अलग ड्यूटी होती है, सोसाइटी के साथ हमारी ड्यूटी है, जहाँ हम काम कर रहे हैं वहाँ पे भी हमको हमारी ड्यूटी निभानी पड़ती है, और हमारे देश के साथ भी हमारी ड्यूटी है। जैसे कि हम कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे लिए राइट्स बनाए हैं, वी हैव सम राइट्स एज वेल एज सम फंडामेंटल ड्यूटीज़। जितने राइट्स इंपॉर्टेंट है उतनी ड्यूटीज़ भी इंपॉर्टेंट है। सो नाउ ही इज़ टॉकिंग अबाउट डिफरेंट ऑब्लिगेशंस। सो व्हाट नेल्सन मंडेला इज सेइंग हियर दैट द कंट्री लाइक साउथ अफ्रीका,
इट वॉज इम्पॉसिबल फॉर अ मैन ऑफ माई बर्थ, माई बर्थ मतलब ब्लैक कम्युनिटी वाले, एंड कलर टू फुलफिल बोथ ऑब्लिगेशंस, मतलब फैमिली के लिए भी अपनी ड्यूटी निभाना और देश और सोसाइटी के लिए भी ड्यूटी निभाना बहुत मुश्किल था उस टाइम पे जब ये रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था. देन साउथ व्हाट ही इज सेइंग अबाउट अ मैन ऑफ कलर हु अटेम्प्टेड टू लीव एज अ ह्यूमन बीइंग वॉज पनिश्ड एंड आइसोलेटेड. जो ब्लैक लोग थे अगर उन्होंने ज़रा भी कोशिश की एज अ ह्यूमन बींग रहने की तो उनको पनिशमेंट मिलती थी, उनको आइसोलेट किया जाता था, उनको प्रिजन में डाल दिया जाता था, उनके ऊपर अत्याचार होते थे. तो दैट इज़ वॉट ही इज सेइंग अबाउट दैट वी डिडंट हैव द राइट टू बिहेव एज ह्यूमन बींग. सो इन साउथ अफ्रीका हु ट्राइड टू फुलफिल हिज ड्यूटी टू द पीपल वॉज इनएविटेबली रिफ्ट फ्रॉम हिज फैमिली हिज होम एंड वॉज फोर्स टू लीव अ लाइफ अपार्ट. फिर उसको फोर्सफुली घर से बाहर लेके जाते थे, प्रिजन में डालते थे, कोई मिलना नहीं है, कुछ नहीं है, तो उस तरह से पनिशमेंट दी जाती थी. आई डिड नॉट इन द बिगिनिंग चूज टू प्लेस माई पीपल अबव माई फैमिली. शुरुआत में समझ में नहीं आ रहा था उनको, शायद उन्होंने पहला प्रेफरेंस अपने फैमिली को दिया एंड देन इन अटेम्प्टिंग टू सर्व माई पीपल. फिर धीरे धीरे उनको समझ में आया कि मेरे जैसे हजारों लोग साउथ अफ्रीका में हैं जिनको इनह्यूमनली ट्रीट किया जाता है और मुझे उनके लिए लड़ना है. आई फाउंड दैट आई वॉज प्रिवेंटेड फ्रॉम फुलफिलिंग माई ऑब्लिगेशंस एज अ सन, अ ब्रदर, अ फादर एंड अ हस्बैंड. मतलब ये हुआ कि एक नॉर्मल लाइफ भी वो जी नहीं सकते थे बिकॉज ही बिलोंग टू द ब्लैक कम्युनिटी. अगर उनकी फैमिली थी तो वो बहुत रिस्ट्रिक्शंस उनके ऊपर थे, ना वो गुड सन बन पाते, ना वो गुड ब्रदर बन पा रहे थे, ना गुड फादर बन पा रहे थे, ना इधर गुड हस्बैंड. जो भी अलग अलग ड्यूटीज उनको एज अ नॉर्मल फैमिली एज अ नॉर्मल पर्सन निभानी थी वो निभा नहीं सकते थे क्योंकि जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन था उसकी वजह से एक लिमिटेड लाइफ एक वो जी रहे थे. और वही बात वो यहाँ कर रहे हैं कि किस तरह से वो एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन के सामने थी दैट ही वॉज नॉट एबल टू फुलफिल द ड्यूटीज एंड द नीड्स इवन ऑफ द फैमिली. तो इस तरह से आज हमने देखा कि मंडेला किस तरह से करेज के बारे में बात कर रहे हैं, फियर को कॉन्कर करने की बात कर रहे हैं, रेजिलियंस की बात कर रही है, मैंस गुडनेस की बात कर रहे हैं और बाद में फिर नेक्स्ट पैराग्राफ में वो ऑब्लिगेशंस की बात करते हैं. हमारी ड्यूटी फैमिली की तरफ भी होती है, सोसाइटी की तरफ भी होती है और नेशन की तरफ भी होती है. ये तीनों ऑब्लिगेशंस वो फुलफिल नहीं कर रहे थे या कर पा रहे थे बिकॉज यू बिलोंग टू सच अ कम्युनिटी वेयर द फंडामेंटल राइट्स वेयर डिनाइड बाय द वाइट पीपल. तो ये इस तरह से यहाँ तक पैराग्राफ में हमने देखा कि नेल्सन मंडेला की लड़ाई जो है फिर धीरे धीरे कैसे वो लड़ाई अपनी आगे लेके जाते हैं और बाद में वो सक्सेसफुल बने. वो नेक्स्ट पैराग्राफ में हम थोड़ा बहुत उन्होंने डिस्कशन किया है उसके बारे में कि हाउ ही डिसाइडेड टू फाइट अगेंस्ट ऑल दिस थिंग. सो वो हम फिर नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे. बच्चों ये चैप्टर जैसे कि मैंने बताया कि काफ़ी बड़ा चैप्टर है और बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें डिस्कस किए हैं, तो इसीलिए छोटे छोटे सेक्टर में छोटे छोटे पार्ट्स में मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ. मुझे आशा है कि आप लोग इसको समझ पाओगे. तो वंस अगेन थैंक यू वेरी मच. स्टे होम, स्टे सेफ, स्टे पॉजिटिव. Thank you.